अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आपका अपना सैयद अहमद। आप देख रहे हैं बुल बस्ती न्यूज। डेल्फा कैटल शो सीजन 5 से लेके आए आपके लिए एक और ब्रेकिंग न्यूज। डेल्फा कैटल शो सीजन 5 में जो 4 बड़े नाम आज हम रिवील करने जा रहे हैं वो एज अ प्लेटिनियम स्पॉन्सर डेल्फा कैटल शो सीजन 5 का पार्ट बनने के लिए आ रहे हैं। आज का पहला नाम आपकी खिदमत में हाजिर है, शेख अब्दुल्लाही ब्रूई कैटल डेल्फा कैटल शो सीजन 5 का पार्ट बनने के लिए आ रहा है। इसी के साथ साथ BS कैटल फार्म भी डेल्फा कैटल शो सीजन 5 का पार्ट बनने आ रहा है। इसी के साथ अब्बल कैटल फार्म भी डेल्फा कैटल शो सीजन 5 का पार्ट बनने के लिए आ रहा है। प्लेटिनियम स्पॉन्सर आज का चौथा नाम ईमान कैटल फार्म भी जो है वो डेल्फा कैटल शो सीजन 5 का पार्ट बनने के लिए आ रहा है। डेल्फा कैटल शो सीजन 5 से जुड़ी तमाम ही खबरें आपको मिलेंगी बुल बस्ती पे। अपना रखिएगा बहुत ख्याल। इंशाल्लाह मिलते हैं किसी और खबर में। अल्लाह हाफिज।